लग रहा है कि माँ को पूछते कैसा लग रहा है। एकदम ख- उदास कसम। खसी बेचे तो देखिए माँ यार, बोल रही है कि आँख हमको भी पे बुरा सुनता खराब है। लग रहा है, तो हमको भी ऐसा लगता है कि हेलो दोस्तों, तो नमस्ते और एक नए ब्लॉग वीडियो में आप सभी को स्वागत करते हैं। तो चलिए आज हम लोग जा रहे हैं बाजार। तो ये रहा हम लोग का खसी बेचना है, तो खसी को ले जा रहे हैं बाजार। तो बाजार में बेचना है तो लोन भरना है, तो इसलिए पैसा घट गया है। तो चलिए हम लोग करिए बाजार लेके जा रहे हैं, बेच देंगे। तो ये दोनों रहा हम लोग का खसी। चलिए लेके जाते हैं। हम लोग के यहाँ सामने ही बड़ा बाजार लगता है, तो इसमें सब दिखता है। तो गाड़ी लगा दिया है, तो गाड़ी में बकरी को खसी को लोड करके हम जाएंगे बाजार। तो इधर लोड करने के लिए जा रहे हैं, ये लोड करते हैं। खसी सब तो इधर गाड़ी में लोड कर दिए। तो अब चलते हैं, हम ड्राइव करेंगे। चलिए इधर सुशील की मम्मी बैठी हुई है, चलिए गाड़ी में बैठने के लिए जा रहे हैं। दोस्तों ये रहा हम लोग का गांव का रास्ता, गड़ा डोड़ा पूरा है। चलिए इसी तरह जंगल में पार करके हम लोग का बाजार जाना पड़ता है। तो कितना सारा जंगल है, तो इस जंगल से पार होंगे, उसके बाद हम लोग का अच्छा रास्ता मिलेगा। पार करेंगे पहाड़ तब मिलेगा हम लोग का अच्छा रास्ता। तो ये रहा हम लोग का जंगल, पूरा घना जंगल है इधर। इस जंगल से पार होंगे तब जाके हम लोग का मिलेगा बाजार और अच्छा रास्ता। पार किए तो इधर मेन रोड मिल गया, तो थोड़ा दूरी लगेगा पहुंचने में। चलिए हम लोग जा रहे हैं बाजार। पहुंचने गाड़ी गाँव में लगा के उधर बाजार में लेके उतार के आए हैं। चलिए अब जाते हैं हम लोग का गाँव का बाजार। उधर बड़ा बाजार लगता है, तो उधर देख के पहुंच गए हैं बाजार। बाजार यहाँ बाजार तक नहीं है, एक भी कस्टमर अभी तक आया नहीं है। एक दो तो आया था, तो वैसे ही कैसे बोल बोल के जा रहा है। देखते हैं बिकता है कि नहीं। अब इधर सुशील की मम्मी इधर बूट झांगुर ला के खा रही है। देखते हैं अभी पूरा छोटा छोटा बकरी चढ़ा है, बड़ा बड़ा खसी नहीं चढ़ा है। देखते हैं क्या करते हैं। छगेर खसी उसी का बाजार खत्म हो गया, तो अब यहाँ किसाने बचा हुआ है। तो इधर सुशील की मम्मी इधर बैठी हुई है, तो हम लोग का ये रहा खसी। तो अब हम लोग चलेंगे कहाँ, चलिए चलते हैं हम लोग। तो चलिए पूछते हैं जाएगी कि नहीं। देखिए तो हम लोग का खसी यहाँ बैठा हुआ है, इधर सुशील की मम्मी बैठी हुई है। मुँह सुखा गया है एकदम पूरा। तो चलिए कतारी जूस पिला देते हैं इसको। जो खस्सी के पास बैठे हुए हैं और सुशील की मम्मी चल गई है गन्ना का जूस पीने के लिए। तो इधर रहा हम लोग का खस्सी। तो ये रहा खस्सी, और आएगी और हम बाजार थोड़ा घूमेंगे, तो चलेंगे घर। अभी बैठ के उभर रहे हैं, तो गन्ना का जूस पी के आ गए इधर, पी लेते हैं। अभी चेहरा आ गया इसका। चलिए हम बाजार घूम लेते हैं थोड़ा। ये रहा गन्ना का जूस, अजूबा है एकदम गन्ना का जूस। पीसने वाला, जूस निकालने वाला अजूबा सा है, और नया मॉडल में आया है हम लोग के घर। चलिए चलते हैं उधर। घर में मुर्गा का दंगल होता है, तो चलिए इधर दंगल वाला अखड़ा दिखाते हैं। अभी तो धूप है, तो अभी दंगल नहीं दिखा नहीं सकेंगे। तो चलिए इधर दंगल वाला अखड़ा को दिखाते हैं। दंगल नहीं होता है हम लोग का यहाँ बाजार में। दोस्तों अचानक सा हम लोग का खस्सी बिक्री हो गया। तो ये रहा हम लोग का खस्सी। खस्सी बेच के हम लोग को खराब लग रहा है, तो इधर देखिए गाड़ी अब हम लोग घुमा लेते हैं, चलते हैं अब। दोस्तों बाजार से हम लोग घर आ गए। तो ये रहा पैसा इधर, ये रहा पैसा। तो ये माँ को दे रहे हैं,
इधर माँ को दे रहे हैं पैसा, दे दीजिए पैसा। हम लोग खस्सी तो बेच दिए, तो कैसा लग रहा है जी अभी खस्सी बेच के? हाँ, अच्छा तो नहीं लग रहा है हम लोग का। कैसा लग रहा है अभी? अभी हंस रहे हैं, अभी रो रही थी पूरा वहाँ बकरी को, जैसे खसीडो को बेचे तो उस समय हम लोग खसीडो इतना जो रोने जैसा कर लगा ना, इतना चिढ़ाने लगा, तो हम लोग इतना इतना खराब लगने लगा, पूरा पूरा खराब लगने लगा एकदम काली, पूरा एकदम बेच के भी हम लोग पछता गए थे। ऐसा लगता है कि बकरी खस्सी सब रखना भी बेकार है, बेचने से भी बहुत खराब लगता है एकदम। चलिए जो है अभी जो बकरी सब है और धीरे धीरे ऐसा ही करके ठीक है, बहुत बहुत ठीक करके हम लोग सिखाए थे, दवा ववा करा के, नहीं तो बहुत दिक्कत हो जाता। चलिए दोस्तों हम लोग इधर अभी माँ को इधर पैसा दे दिए हैं, तो ये रहा पैसा, दे हैं इधर समोसा समोसा ला के इधर दे दिए हैं। तो इधर सुशील भी इधर खा रहा है, इधर उसका तो चेहरा एकदम खत्म हो गया है, पूरा ऐसा जान रहा है कि क्या हम गुनाह किए हैं आज, ऐसा लग रहा है उसको पूरा गुनाह, क्या क्या गुनाह किए हैं ऐसा लग रहा है। ये माँ को पूछते कैसा लग रहा है, एकदम हंसी बेचे तो माँ बोल रही है कि हमको भी बुरा खराब लग रहा है, तो हमको भी ऐसा लगता है कि नाजुबान ऐसी चीज को बेचने से इतना खराब पोष के पाल के बढ़ाने से ऐसा ही लगता है। दोस्तों तो अब हम लोग खाना वाना बनाएंगे, तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं बंद करते हैं, तो अभी शाम भी पूरा हो गया है। चलिए आज का वीडियो आप सभी को, हमारा वीडियो सभी को पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों। तो बाय बाय दोस्तों। बाय बाय दोस्तों।